खेत पे आज आ गया हूँ। ये मेरी हाथों का खेत है, आप देख सकते हैं अच्छी तरह से। और पानी लगाने वाला हूँ मैं, पानी पे आ गया है, ट्राई करूँगा। देखिए सरसों के पीले फूल यार किसानों के लिए अलग ही मतलब वो लाते हैं उठाए भरा। एक किसान के लिए सबसे अच्छा दिन, सबसे प्रसन्नता का दिन यही हो सकता है कि वो मतलब फूलों के बीच मतलब अलग ही वो शब्दों में व्याख्यान का नहीं किया जा सकता है। ये किसान के लिए फूल लहराती फलें अलग ही हैं, मतलब हर कोई फील नहीं कर पाएगा कर सकता, वो किसान ही फील मतलब कर सकते हैं। ओके, जय हिंद। कितना अच्छा है, मैं बैक कैमरा से भी दिखाता हूँ।